Hi everyone, welcome or welcome back to my channel. My name is Tanya and welcome to another video. Aaj ka jo video hai, it's an Amazon jewelry haul, but we are doing a ethnic wear jewelry haul. Now with so many festivals coming up, we have Dashera, Navratri, Diwali and so much more happening. Wedding season is also right around the corner. So I thought let's do a ethnic wear jewelry haul because maine jab last jewelry haul kara tha Amazon se about a month back, I feel you guys loved it. Main wo bhi yahan pe link kar dungi, so aap usse bhi check out kar sakte ho. And Amazon pe currently sale भी चल रही थी जहां पे यू गेट लाइक 50-80% ऑफ ऑन योर फेवरेट ब्यूटी एंड फैशन फाइंड्स. आई वाज लाइक लेट्स डू अ ज्वेलरी हॉल दिस टाइम बिकॉज सब कुछ बहुत ही अमेजिंग से ऑफर्स में. एवरीथिंग इज अंडर ₹999. आई एम प्रीटी श्योर यू विल लव दिस हॉल एंड ऑल दीज आइटम्स आर लाइक जस्ट टू गुड. सो विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड. बिफोर आई बिगिन लेट मी टेल यू दैट मैं सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक कर दूंगी सारे लिंक्स. डोंट फॉरगेट टू चेक दैट आउट एज वेल. एंड या लेट्स गेट स्टार्टेड. आई एम जस्ट टू एक्साइटेड फॉर दिस वन. Okay, let's begin with the first item. So, मैंने first item already पहना हुआ है and as you can guess, it's this मांग टीका. Now, I am someone who is looking for like a silver मांग टीका since forever now because I think we always get like gold ones and those kundan ones and everything. But silver अच्छा मांग टीका बहुत मुश्किल से मिलता है. मैं तो बचपन में जुगाड़ करती थी कि मेरी जो इयरिंग होती थी ना उससे मांग टीका बना लेती थी, बट वो टिकता नहीं था बिकॉज द लेंथ इज नॉट दैट लॉन्ग. बट दिस वन इज जस्ट परफेक्ट. ऑब्वियसली मैं आपके लिए क्लोजअप वीडियो एंड एवरीथिंग अटैच कर दूंगी तो आप देख सकते हो कैसा लग रहा है. सो फॉर नवरात्रि आई फील दिस इज एक्चुअली वेरी वेरी अप्रोप्रिएट. एंड अभी क्योंकि जस्ट सीजन चालू हुआ है तो आप चीजें ऑर्डर कर सकते हो इवन फॉर like wedding function. If you have like a sangeet to attend and you don't want to jazz up a lot with jewelry, I think ek simple sa aisa mang tika bahut handy aata hai. I personally love this mang tika. It just looks too good. Obsessed with it at the moment and aap ye mujhe bahut zyada pehante hue dekhoge. In fact mere Instagram pe main se 9 days of navratri kar rahi hu and I think I use it for like 3 of the days. Agar aap mujhe insta pe follow nahi karte ho wahan pe bhi mujhe zarur se follow karna. I'll make sure I link it over here somewhere because I'm quite active over there as well. And yeah, this is the first item that God just love this. Okay, next let's talk about some earrings. I got this very pretty chand balis. Now I have was looking for like good chand bali since forever but mujhe kahin nahi achhi mil rahi thi. So I saw this one. It's just so gorgeous. Yahan pe close up mein aap dekh sakte ho ki kitni zyada khoobsurat hai for all the weddings, diwali parties, everything. Matlab ye itni sundar hai ki kisi bhi cheez ke sath chali jayegi. And isme na bahut sare colors hai. To jo ye niche bead hai na, maine green color liya hai because I have a lot of pinks and all reds wagaira hai mere paas in like ethnic wear. So I just thought ki green thoda contrast mein beading acha lagega. But they had like अराउंड 10 कलर्स इन दिस. तो जब आप प्रोडक्ट पे क्लिक करोगे वो आपको डिफरेंट कलर्स बता देगा. मैं डिस्क्रिप्शन में मेक श्योर कर दूंगी मैं ये सेम प्रोडक्ट लिंक कर दूं. एंड पूरा कुंदन का काम हो रखा है यार. ये इतना डेलिकेट पीस और इतना खूबसूरत लगता है ना ये. मैं लिटरली फेस्टिव सीजन और वेडिंग सीजन के लिए वेट कर रही हूँ. मतलब चालू तो हो गए बट लाइक फुल ऑन स्विंग में आने के लिए कि मैं कब ये सब पहन पाऊँ. एंड आई फील ऐसी जो इयरिंग्स है ना वो इतनी हैंडी आती है, आप कभी भी पहन सकते हो. छोटा मोटा फंक्शन हो उसमें भी अगर आपका आउटफिट बहुत बेसिक सा है तो ऐसी जो इयरिंग्स है ना वो आपका पूरा आउटफिट एम्प अप कर सकती हैं. सो या दिस इज द फर्स्ट इयरिंग दैट आई गॉट अ लॉट ऑफ इयरिंग्स. सो आई एम गोना शो यू ऑल ऑफ देम बट या दिस इज द फर्स्ट आइटम. ओके मूविंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट पेयर ऑफ इयरिंग्स. अगर मोहब्बत को एक शब्द में बोलना हो तो मैं ये इयरिंग्स बोलूंगी. मतलब मैं जानती हूँ मैं बहुत ड्रामेटिक हो रही हूँ एक सिंगल पेयर ऑफ इयरिंग्स के लिए बट यार ये इतनी खूबसूरत है ना. मतलब ये पिंक कलर का एम्ब्लिशमेंट है यहाँ पे ऐसा थोड़ा जो ऐसा रूबी वर्क जिसे मैं कहूँगी. ऑब्वियसली नॉट लाइक रियल रूबीज बट वो पूरा रूबी वर्क है यहाँ पे और नीचे यहाँ पे लटकन है थोड़ी सी. मतलब ये इतना डेलिकेट एंड इट लिटरली लुक्स लाइक ये बहुत महंगी होगी. इतनी एक्सपेंसिव होगी तो कैसे लेंगे. मैंने ना एक इंस्टाग्राम पेज पे देखा था वो ऐसी सेम चीज 3000 रुपए की बेच रहे थे. आई डोंट नो अबाउट देयर क्वालिटी बट द क्वालिटी ऑफ दिस वन इज आल्सो प्रीटी गुड. एंड ये इतनी प्यारी लगती है आप वीडियो में देख ही सकते हो कि ये कितनी ज्यादा सुंदर है. मतलब क्लोजअप कितना अच्छा है इवन लाइक फुल लुक के साथ ये बहुत सुंदर लग रही थी. सो आई थिंक दोज कुर्ताज वगैरह के साथ जब कुछ पेयर अप करना होता है, आपने सिर्फ साड़ी पहनी है शिफॉन की अच्छी सी, कुछ लाइट सी इयरिंग पेयर अप करनी है जो हैवी लगे दिखने में बट बहुत लाइट वेट हो, आई थिंक दिस कम्स वेरी वेरी हैंडी. आई लव दीस इयरिंग. एंड इन जनरल मैं आपको जितनी भी इयरिंग्स या फिर जो भी मैं आगे ज्वेलरी दिखाऊंगी ना एवरीथिंग लुक्स हैवी बट इट्स जस्ट सुपर लाइट वेट टू वेयर. सो या दिस इज द नेक्स्ट ऑप्शन दैट आई गॉट.
आई गॉट अनदर पेयर ऑफ इयररिंग्स ऑल्सो. ये थोड़ी छोटी छोटी है एंड इट लुक्स लाइक दिस. ये मुझे ना ऐसा जो फंक्शंस होते हैं जब दिवाली होती है या फिर दुर्गा पूजा के सब जो दिन टाइम पे कपड़े पहनते हैं उनके लिए कुछ पहनने के लिए मुझे छोटा सा कुछ चाहिए था बिसाइड द रेगुलर सिल्वर झुमका या फिर जंग ज्वेलरी जो होती है. सो आई सॉ दिस एंड ऐसे बहुत सारे लटकन थे एक साथ एंड ऊपर ये छोटू सा कुंदन था. तो मुझे ना इसकी डिटेलिंग बहुत अच्छी लगी. वीडियो में तो आप देख ही सकते हो डिटेलिंग. एंड मुझे ये बहुत प्यारा लगा फॉर ऑल द ओकेशंस जिसमें आप कुछ लाइट वेयर पहनना चाहते हो बट एट द सेम टाइम यू वांट देम टू स्टैंड आउट. तो दीज इयररिंग्स वर वेरी डिफरेंट फ्रॉम व्हाट यू यूजुअली सी एंड आई रियली एंजॉयड वेयरिंग दीज एंड एट द सेम टाइम बाइंग दीज. सो आई जस्ट गॉट दिस वन. नेक्स्ट अप आई हैव सम रिंग्स बिकॉज आई नेवर शॉप फॉर रिंग्स. मतलब मेरे पास आई थिंक 3-4 एथनिक रिंग्स हैं जो मुझे इधर उधर से बहुत पहले मैंने लिए हैं. एंड मैंने एक ना गेट रेडी विद मी पोस्ट करा था आई थिंक ऑलमोस्ट 8 months बैक जिसमें मैं हल्दी के लिए रेडी हुई थी. अमेजोन का आउटफिट था बट वो रिंग मैंने लोकली खरीदी थी एंड सो मेनी ऑफ यू गाइज आस्क्ड फॉर रिंग्स. आई थॉट इस हॉल में मैं एक रिंग भी डालूंगी. एक्चुअली मैंने एक के बदले दो रिंग्स डाल दी बिकॉज दोनों इतनी प्यारी थी. सो द फर्स्ट वन इज दिस वन. आई एम एक्चुअली वेयरिंग इट राइट नाउ एंड ये बहुत प्यारी लगती है. मैं आपको यहाँ पे दिखा तो दूंगी. एंड सेकेंड वाली ना ऐसी लेयर्ड थी तो ये बेसिकली लगेगा आपने एक ही हाथ में दो रिंग्स पहनी है. जॉइंट है इंटर जॉइंट. तो ऐसी ना एक टाइम पे जब हमारी दादी लोग हुआ करती थी वो लोग ऐसा बहुत पहनती थी. आई थिंक माई दादी हैड समथिंग वेरी सिमिलर ऑल्सो. सो मुझे ये काफी अच्छी लगी एंड आप देख ही सकते हो वीडियो में दोनों रिंग्स कैसी लग रही है. आई पर्सनली रियली एंजॉय वेयरिंग रिंग्स एंड दे आर एडजस्टेबल. दोनों ही रिंग्स जो है वो एडजस्ट कर सकते हो अपनी बेस एंड फिंगर जो भी आपका साइज है. तो आपको ये भी नहीं सोचना कि यार मैं रिंग ले तो लूँ मुझे सही आएगी या नहीं आएगी. सो दिस कम्स वेरी वेरी हैंडी. ज्वेलरी सेट्स टू शो यू गाइज बट बिफोर वी गेट टूवर्ड्स द ज्वेलरी सेट्स आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट सम कड़ा. सो फर्स्टली आई गॉट दिस सिल्वर कड़ा. नाउ आई वॉन्टेड समथिंग लाइक दिस सिंस फॉरएवर. इट्स वेरी नाइस फॉर लाइक लेयर your jewelry also. मतलब even if you're not wearing with like Indian wear, आजकल stacks का बहुत ज़्यादा trend है. तो आप एक हाथ में ये एक हाथ में अपना watch even with western wear पहनोगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा. So I got this. इसमें ना पूरे पैसे design है and they had a lot of I would say patterns in this one. I went ahead with like the basic silver pattern because मुझे exactly यही चीज़ चाहिए थी. But there are a lot more patterns that you can check out and I feel it looks very nice when I wear it. Up, I got some kundan ki chudiyan because I have a lot of like glass bangles and those enamel bangles but mujhe mere paas na aisa kuch kade type mein nahi tha to mujhe aisa kuch kundan ke kade types mein kuch chahiye tha. I love how they look very dainty goes really really well with all ethnic wear sari suits sharara lehenga kuch bhi le lo. Ek haath mein ye dal lo ek haath mein achhi si watch and ek cuff dal lo and you are good to go. This is what I got. Okay, next up I got some jewelry sets jo main yahan pe attach karti jaungi. So the first one is this one that I got. मैं क्लोजअप में आपको यहीं पे दिखाऊंगी बिकॉज ऐसे में करूंगी तो थोड़ा कैमरे का लाइटिंग चेंज हो रहा है एंड क्लोजअप इतना समझ में भी नहीं आएगा. बट आई थिंक दिस इज सच अ डेंटी पीस टू वेयर विद दोज लहंगा जिसमें यू नो थोड़ा सा डीप नेक हो. ये इतना प्यारा लगेगा. इनफैक्ट मेरी कजन की शादी है नेक्स्ट मंथ इन नवंबर. सो आई एम प्लानिंग टू वेयर दिस विद वन ऑफ द आउटफिट्स. संगीत वाले दिन मेरा ग्रीन सा आउटफिट है. सो ये बहुत ही अच्छा लगेगा कॉन्ट्रास्ट में ग्रीन एंड थोड़ा पिंक सा डिटेलिंग है. एंड आप देख सकते हो ये पहन के भी बहुत प्यारा लग रहा है. सो इफ योर आउटफिट हैज लाइक अ लिटिल बिट ऑफ ग्रीन पिंक येलो आई थिंक उन सब चीजों के साथ ही इतना प्यारा लगेगा. इसके साथ ऑब्वियसली रिंग एंड इयररिंग्स भी हैं जो मैं ऑलरेडी दिखा चुकी हूँ आपको यहाँ पे इस वीडियो में. सो आई थिंक दिस इज वन ऑफ दोज आइटम्स दैट आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू स्टाइलिंग अ लॉट फॉर लाइक माई आउटफिट्स एंड एवरीथिंग एंड आई जस्ट लव दिस पेयर ऑफ नेकलेस. नेक्स्ट अप आई गॉट अ कुंदन चोकर सेट. ऐसा कुछ ये इतना ट्रेंडी आइटम है अमेजोन पे कि मैंने ऑलमोस्ट हर इंसान के पास देखा है बट मेरे पास नहीं था. मुझे कुछ ऐसा चाहिए था बिकॉज ये इतना डेलिकेट लगता है. इसको ना आप एज अ माथा पट्टी भी यूज कर सकते हो. मेरे पास माथा पट्टी ऑलरेडी है इसलिए मैं इसको माथा पट्टी की तरह नहीं यूज करूंगी बट ये इतना प्यारा लगता है. आप यहाँ पे देख सकते हो सच अ डेलिकेट आइटम एंड अगेन गोज रियली वेल विद मोस्ट ऑफ योर एथनिक वेयर. सो इफ यू आर प्लानिंग टू गेट लाइक गुड एथनिक वेयर ये हर चीज के साथ जाएगा. एंड आई रियली लव द फैक्ट कि इसकी जो पर्ल डिटेलिंग है वो भी बहुत अच्छी है. ऐसा नहीं कि बस बना दिया है. फॉर द प्राइस आई थिंक आई गॉट दिस होल सेट फॉर ₹299 एंड उसमें ये क्वालिटी इज जस्ट टू गुड. मतलब आई थिंक मेरी कजन आंटी ने देखा था एंड शी वाज लाइक बेटा ये एकदम रियल लग रहा है तुम्हारी मम्मी या दादी का. एंड आई वाज लाइक नहीं आंटी दिस इज फ्रॉम अमेज़न बिकॉज इट लुक्स लाइक सो रियल. सो आई थिंक दिस इज अ ग्रेट ऑप्शन. इनफैक्ट अगर आपको किसी को गिफ्ट करना है दिवाली पे ज्वेलरी या कुछ यू कैन कंसिडर दिस ऑल्सो.
कमिंग टू द लास्ट ज्वेलरी ऑप्शन विच इज दिस कुंदन सेट. अगेन ये एक बस कुंदन की लड़ी है पतली सी एंड इट कम्स एज अ चोकर. तो मुझे कुछ ऐसा सिंपल सा चाहिए था कि आपने एकदम सिंपल सा सूट पहना हो, कुर्ता पहना हो और एक्सेसराइज करना हो तो कुछ उसके लिए होना चाहिए. छोटी सी इयररिंग्स है कुंदन की इसमें. इस वीडियो में आप देख सकते हो कैसा लग रहा है. एंड आई रियली लाइक दिस कुंदन सेट. बहुत ही प्यारा डेलीकेट सा अच्छा सा है. सो आई डिड नॉट वॉन्ट टू मिस दिस एट ऑल एंड आई मेड श्योर दैट आई गेट इट ऑन द सेल ऑन द डिस्काउंट. सो ये पहनने पर भी बहुत अच्छा लग रहा था. दिस इज द नेक्स्ट ज्वेलरी सेट that I got. Yeah guys, these were all the jewelry items that I got from Amazon. They're all ethnic jewelry finds and I loved each one of them so much ki I cannot wait to style them for the festive season. I'll make sure I link everything in the description box. Amazon pe sale chal rahi hai, so don't forget to check them out. And besides that also, if you want me to do like another jewelry haul, do comment down below because you guys love watching it. So I'll make sure I film a lot of jewelry haul for you guys. If you did like this video, do not forget to like, share, comment and subscribe. Also the bell icon so that you never miss a video from me. I'll see you super soon again with another video. Until then, bye, take care.